पौराणिक कथाओं के अनुसार शिव तांडव स्तोत्र की रचना रावण द्वारा की गई थी। शिव तांडव स्तोत्र भगवान शिव के ब्रह्मांडीय नृत्य का प्रतिनिधित्व करता है, जो सभी नकारात्मक ऊर्जाओं को समाप्त करता है। इस स्तोत्र में रावण ने 15 श्लोकों का वाचन किया था। रावण द्वारा रचित इस स्तोत्र को शिव तांडव स्तोत्र के नाम से जाना गया, जिसमें से 15 श्लोकों की रचना रावण ने की थी और अंतिम 2 श्लोक बाद में जोड़े गए हैं। आप सभी हमारे साथ शिव तांडव स्तोत्र का अनुसरण करें और भगवान शिव से अपने पापों के लिए क्षमा याचना करें। जटाटवे गलज्जलं प्रवाह पावितस्थले गलेवलम्ब्य लम्बिताम्बुजङ्गतुङ्गमालिका डमड्डमड्डमड्डमन्निनादवर्णमर्वयं चकार चण्डताण्डवं तनतु न शिव शिवम्। जिन शिव की सघन वन रूपी जटा से प्रवाहित हो गंगा जी की धाराएं उनके कंठ को प्रक्षालित करती हैं, जिनके गले में बड़े एवं लंबे सर्पों की मालाएं लटक रही हैं, तथा जो शिव श्री डम डम डमरू बजाकर प्रचंड तांडव करते हैं, वे शिव जी हमारा कल्याण करें। जटा कटाह संभ्रमं भ्रमन्निलिम्प निर्झरी विलोली वीचिवल्लरी विराजमान मूर्धनि धगद्धगद्धगज्ज्वलल्ललाटपट्ट पावके किशोर चंद्रशेखरे रति प्रतीक्षणं मम। जिन शिव के जटाओं में अति वेग से विलासपूर्वक भ्रमण कर रही देवी गंगा की लहरें उनके शीश पर लहरा रही हैं, जिनके मस्तक पर अग्नि की प्रचंड ज्वालाएं धधक धधक करके प्रज्वलित हो रही हैं, उन बाल चंद्रमा से विभूषित शिव जी में मेरा अनुराग प्रतिक्षण बढ़ता रहे। धराधरेन्द्र नंदिनी विलास बंधु बंधुर स्फुरन् दिगंत संतति प्रमोदमान मानस कृपा कटाक्ष धोरिणी निरुद्ध दुर्धरापदि क्वचित् दिगंबरे मनो विनोद में तु वस्तुनि। जो पर्वतराज सुता पार्वती जी के विलासमय रमणीय कट्टाओं में परम आनंदित चित्त रहते हैं, जिनके मस्तक में संपूर्ण सृष्टि एवं प्राणीगण वास करते हैं, तथा जिनके कृपा दृष्टि मात्र से भक्तों की समस्त विपत्तियां दूर हो जाती हैं, ऐसे दिगंबर शिव जी की आराधना से मेरा चित्त सर्वदा आनंदित रहे। जटा भुजंग पिंगल स्फुरन् फणामणि प्रभा कदम्ब कुंकुमं द्रवः प्रलिप्त दिग्वधू मुखे मदान्ध सिन्दूरत्वफुत्व गुत्तरीय मेदुरे मनो विनोद अद्भुतं बिभर्तु भूत भर्तरी। जिनकी जटाओं में लिपटे सर्पों के फण की मणियों के प्रकाश पीले वर्ण प्रभा समूह रूप केसर के कांत से दिशाओं को प्रकाशित करते हैं, और जो गज चर्म से विभूषित हैं, मैं उन शिव जी की भक्ति में आनंदित रहूं, जो सभी प्राणियों के आधार एवं रक्षक हैं। सहस्त्रलोचनं प्रवृत्य शेषलेख शेखर प्रसून धूलि धोरिणी विधूसराद्रिपीठ भुजंग राजमालया निबद्ध जाट जूटक श्रिये चिराय जायतां चकोर बंधु शेखर। जिन शिव जी का चरण इंद्र विष्णु आदि देवताओं के मस्तक के पुष्पों के धूल से रंजित है, जिनकी जटा पर लाल सर्प विराजमान हैं, वो चंद्रशेखर हमें चिरकाल के लिए संपदा दे। ललाट चत्वरज्वलं धनंजय स्फुलिंग वाणी पीत पंच सायकं नमन्निलिम्पनायकं सुधामयूकलेखया विराजमान शेखरं महाकपालि संपदे शिरोजटालमस्तु नः। जिन शिव जी ने इंद्रादि देवताओं का गर्व दहन करते हुए कामदेव को अपने विशाल मस्तक की अग्नि ज्वाला से भस्म कर दिया था, तथा जो सभी देवों द्वारा पूज्य हैं तथा चंद्रमा और गंगा द्वारा सुशोभित हैं, वे मुझे सिद्धि प्रदान करें। कराल भाल पट्टिका धगद् धगद् धगज्ज्वलं धनंजयाधरी कृत प्रचंड पंच सायकी धराधरेन्द्र नंदिनी कुचाग्र चित्र पत्रक प्रकल्पनैक शिल्पिनी त्रिलोचने रतिर्ममम्।
जिन शिव शंकर ने अपने विकराल ललाट में प्रज्वलित अग्नि में प्रबल कामदेव की आहुति दे दिया तथा जो शिव प्रकृति पर चित्रकारी करने में अत्यंत कुशल हैं, ऐसे त्रिनेत्र महादेव में मेरा मन लगा रहे। नवीन मेघमंडली निरुद्ध धुर्धुर स्फुरत् निशीथनीतं प्रबंध बंध कंधर निलिम्प निर्झरीधर स्तनोतु कृति सिंधुर कलानिधान बंधुर श्रियं जगद्धुरंधर। जिनके कंठ में नवीन मेघमाला से घिरी हुई अमावस्या की रात्रि के समय फैलते हुए अंधकार के समान कालिमा अंकित है, ऐसे शिव जी जो कि गज चर्म गंगा एवं बालचंद्र द्वारा शोभायमान है तथा जो कि जगत का बोझ धारण करने वाले हैं, वे शिव जी हमें सभी प्रकार की संपन्नता प्रदान करें। प्रफुल्ल नील पंकजम प्रपंच काली महाप्रभा विडम्बि कंठ कंधरा रुचि प्रबंध कंधरम स्मरंचिदम पुरंचिदम भवंचिदम मखंचिदम गजंधिकांत कंचिदम तमंत कंचिदम भजे। जिनके सुंदर कंठ की परम सुंदर शोभा खिले हुए नील कमल के चारों ओर फैली हुई नीलवर्ण कांति का अनुकरण करने वाली है तथा जो कामदेव को भस्म करने वाले त्रिपुरारी, दक्ष के यज्ञ को नष्ट करने वाले, गजासुर का संहार करने वाले और अंधकासुर का नाश करने वाले तथा जो मृत्यु को वश में करने वाले हैं, मैं उन शिव जी को भजती हूँ। अगर वह सर्वमंगला कला कदम्ब मंजरी रस प्रवाह माधुरी ब्रिजंबड़ा मधुव्रतम स्मरांतकम पुरांतकम भवांतकम मखांतकम गजांधकांधकांतकम तमंतकांतकम भजे। जो कल्याण में अविनाशी समस्त कलाओं के रस का आस्वादन करने वाले हैं, जो कामदेव को भस्म करने वाले हैं, त्रिपुरासुर, गजासुर, अंधकासुर के संहारक, दक्ष यज्ञ विध्वंसक तथा स्वयं यमराज के लिए भी यम स्वरूप है, मैं उस शिव जी को भजती हूँ। जयत्रोहि भ्रवि भ्रमं भ्रमं भुजंग स्फुरन्त्वगद्गद्दि निर्गमं कराल भाल हव्यवान् धिमिद्धिमिद्धिमिद्धिमि मृदंग तुंग मंगलम ध्वनिक्रमः प्रवर्तितः प्रचंड तांडव शिव। जिनके मस्तक पर बड़े वेग के साथ घूमते हुए सांपों के फुफकारने से ललाट की भयंकर अग्नि क्रमशः धधकती हुई फैल रही है, धीमे धीमे बजते हुए मृदंग के गंभीर मंगल स्वर के साथ जिनका प्रचंड तांडव हो रहा है, उस भगवान शंकर की जय हो। दृसद्रि चित्र अल्पयो भुजंग मौक्तिमस्रजो गरिष्ठ रत्न लोष्टयो सुहृद पच्छ पच्छयो त्रिडाल बिंदु चक्षुषो प्रजामहि महेन्द्रयो समः प्रवर्तयन्मन सदा कदा सदा शिवं भजे। कठोर पत्थर एवं कोमल सैया, सर्प एवं मोतियों की मालाओं, बहुमूल्य रत्न एवं मिट्टी के टुकड़ों, शत्रुओं मित्रों, राजाओं तथा प्रजाओं, तिनकों तथा कमलों पर समान दृष्टि रखने वाले शिव जी को मैं भजती हूँ। कदा नीलिंप निर्झरी निकुंज कोटरे वसंत विमुक्त दुर्मति सदा शिरस्तंजलि वहम विमुक्त लोल लोचनो ललाम भाल लग्न कह शिवेति मंत्र उच्चरण कदा सुखी भवाम्यहम। वह कौन सा कल्याणकारी समय होगा जिस समय मैं समस्त कुविचारों का परित्याग कर सुरसरी तट के कुंज में निवास करके शिव पर अंजलि बांधती हुई चंचल नेत्र वाली स्त्रियों में श्रेष्ठ जगत जननी श्री पार्वती जी को भी भाग्यवश प्राप्त हुए, अर्थात दूसरों को दुर्लभ शिव का मंत्र का उच्चारण करता हुआ परम आनंद को प्राप्त हो जाऊंगी। नीलिंपनाथ नागरी कदम्ब मौल मौलिका निगुम्ब निर्वरक्षणम दृष्टिकां मनोहर तनोतु नो मनोमुदं विनोदिनी महन्निशं परिश्रयं परम पदं तगंत जद्विषां चयम्। देवांगनाओं के सिर में गुथे पुष्पों की मालाओं से झड़ते हुए सुगंधमय राग से मनोहर परम शोभा के धाम महादेव जी के अंगों की सुंदरता परमानंद युक्त हमारे मन की प्रसन्नता को सर्वदा बढ़ाती रहे। प्रचंड वाडवानला प्रभा शुभ प्रचारिणी महाष्ट सिद्धि कामिनी जना बहुत जल्पना विमुक्त बामलोचनो विवाह कालिका ध्वनि शिवेति मंत्र भूस को जगत जयाय जायताम। प्रचंड वाडवानल के समान पापों को भस्म करने में प्रचंड मंगलों का विनाश करने वाले
अष्ट सिद्धियों तथा चंचल नेत्रों वाली कन्याओं से शिव विवाह समय ज्ञान की मंगल ध्वनि सब मंत्रों में परम सर्वश्रेष्ठ शिव मंत्र से पूरित सांसारिक दुखों को नष्ट कर विजय पाई।